नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब सारे भाइयों को और बहनों को। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं आपका होस्ट वैद्यराज मनीष। और आज का हमारा टॉपिक दोस्तों काफ़ी कॉमन तो है, लेकिन इस कॉमन टॉपिक में मैं आपको बहुत अच्छी मेडिसिन बताऊंगा आज के विषय में। आज का दोस्तों हमारा टॉपिक है खांसी। इसे मॉडर्न मेडिसिन में कफ भी कहा जाता है। खांसी अलग अलग तरह की हमें देखने को मिलती है, मतलब सूखी खांसी होती है, बलगम वाली खांसी होती है जिसे गीली खांसी भी कहा जाता है। इसके साथ में एक एलर्जिक वाली खांसी भी देखने को मिलती है। और बुजुर्ग लोग जो होते हैं जिनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो जाती है, उनमें भी बातें करते करते आने एक टाइप की खांसी देखने को मिलती है जो उन्हें हमेशा और बहुत ज़्यादा परेशान करती है। आज के मेडिसिन में आज के इस विषय में जो मैं मेडिसिन आपको बताने जा रहा हूँ वो हर तरह की खांसी पर बहुत अच्छी तरह से रामबाण दवा है आयुर्वेद में। उस मेडिसिन का नाम आप स्क्रीन पर देख सकते हो। बस अगर ये मेडिसिन आपको यूज़ करनी हो छोटे बच्चों के लिए तो 6 से 7 साल के ऊपर छोटे बच्चों का होना बेहद ज़रूरी है। छोटे बच्चों को छोड़ दिया जाए तो आप हर उम्र के लोग, लेडीज़ या जेंट्स, इस मेडिसिन को ले सकते हो। गर्भवती महिलाओं को छोड़कर आपको दवा का नाम स्क्रीन पर जो है दिखेगा दोस्तों। दवा का नाम है वासकासव। आप इसका फोटो भी देख सकते हो। वासकासव ये दवा का नाम है जो हर तरह की खांसी पर बहुत ही अच्छी तरह से काम करती है। वासकासव का मेन घटक दोस्तों वासा है। इस वनस्पति को अडुलसा भी कहा जाता है। इसके साथ में इसमें सौंठ, काली मिर्च, पीपल, गुड़, तेज पत्ता, इलायची, धात की पुष्प, ऐसे अलग अलग तरह के द्रव्य होते हैं। ये मिक्स होने के बाद में ये बहुत अच्छी एक मेडिसिन बनती है। जितने भी पेशेंट एलोपैथी के कफ सिरप या एक्सपेक्टोरेंट लेकर परेशान होते हैं और उन्हें खांसी से निजात नहीं मिलती है, आप इस दवा को ट्राई कर सकते हो। लेने का तरीका दोस्तों वासकासव का है 1.5 चम्मच सुबह, 1.5 चम्मच दोपहर और 1.5 चम्मच शाम। आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा। 1.5 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम आपको लेना है। समभाग पानी के साथ में लेना है आपको। मतलब 1.5 चम्मच अगर आप दवा लेते हो तो 1.5 चम्मच आपको पानी लेना है या फिर 1 चम्मच पानी लेना है। ऐसा दिन में आपको 3 बार लेना है ये मेडिसिन। और कंटिन्यू 10 से 15 दिन के लिए आपको ये मेडिसिन लेनी है। 2-3 दिन में ही ये मेडिसिन स्टार्ट करने के बाद में खांसी में बहुत अच्छा आराम आपको देखने को मिलता है। और जो एलर्जी वाली खांसी होती है, जिन्हें भी अस्थमा होता है, दमा होता है, अस्थमा की जितनी भी शिकायत है, जिन्हें सांस लेने में तकलीफ है, वो वासकासव का प्रयोग कर अपने आप को काफ़ी स्वस्थ महसूस करेंगे। ऐसी ये गुणकारी और काफ़ी वीर्यवान अच्छी दवा मैंने आपको आज के इस मेडिसिन में बताई। अगर आप नए दर्शक हैं दोस्तों और अलग अलग बीमारियों पर अगर आप आयुर्वेदिक मेडिसिन जानना चाहते हो उसके बारे में, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, वीडियो को लाइक भी करें और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों ये थी आज की इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपको खांसी पर बताई। इसके साथ में आपने इसका पिक्चर भी देखा होगा। चलते चलते मैं इसकी कीमत आपको बता देता हूँ दोस्तों। ये 2 फॉर्म में अवेलेबल आपको मिलेगी मार्केट में। आपके नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पर से आप वासकासव परचेज कर सकते हो या फिर आप खरीद सकते हो। इसके 200 ml में एक पैकिंग है और दूसरी पैकिंग दोस्तों इसकी 500 ml में है। 200 ml की जो प्राइस है दोस्तों वो ऑलमोस्ट 90 रुपीज़ के आसपास होती है, 90 से 100 रुपये। और 500 ml की थोड़ी सी ज़्यादा होगी इससे। आप 200 ml के लिए आप ले सकते हो ट्राई करने के लिए वासकासव। तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आज आपको बताई। तो मिलते हैं जल्द अगले वीडियो में। तब सबके